समझते हैं वाटर कैनाल सिस्टम इन फाइलम पोरिफेरा और स्पॉन्जेस, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम्स के लिए। पानी एंटर करता है स्पॉन्ज की बॉडी में थ्रू माइन्यूट ओपनिंग्स और पोर्स, दीज आर कॉल्ड एज ऑस्टिया। ये पानी स्पॉन्ज की बॉडी में अंदर जाता है और कलेक्ट होता है एक सेंट्रल कैविटी में, जिसे बोलते हैं स्पॉन्जोसील। स्पॉन्जोसील जो है, इट इज लाइंड बाय सम स्पेशल सेल्स कॉल्ड choanocytes और कॉलर सेल्स। These cells are flagellated. इसका मतलब है इसमें छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं called flagella that help to create a water current inside the spongoseal. और इस करंट की हेल्प से पानी जो है वो पूरी स्पॉन्जोसील में मूव करता रहता है। जो वेस्ट वाटर होता है वो स्पॉन्ज की बॉडी से बाहर जाता है थ्रू अ सिंगल लार्ज ओपनिंग एट द टॉप कॉल्ड ऑस्कुलम। सो इस ऑस्कुलम के थ्रू पानी बाहर चला जाता है। तो ये सीक्वेंस याद रखिए, वाटर एंटर्स थ्रू ऑस्टिया, देन इनटू द स्पॉन्जोसील lined by choanocytes or collar cells, and it goes out of the sponge's body through the osculum. So this is the water canal system.